इंस्टाग्राम रील्स वीडियो में साउंड प्रॉब्लम हो रहा है। अगर आपके फ़ोन में रील्स जब भी आप देख रहे हैं या आपकी खुद की रील्स जो आप बनाते हैं उनमें ऑडियो नहीं आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम्स को कैसे ठीक करेंगे, या फिर जो मोस्टली लोगों की आप इंस्टाग्राम पे रील देखते हैं उनमें आपको आवाज़ देखने को नहीं मिल रही है। इन सभी प्रॉब्लम्स के बारे में आज आपको बताऊंगा कैसे 101% आपको इन्हें फिक्स कर देना है। ठीक है, वैसे तो मैंने इस टॉपिक पे ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, अगर आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं और 70% लोगों की प्रॉब्लम उस वीडियो से सोल्व हो चुकी है। लेकिन कुछ लोगों की कमेंट आ रही थी कि भाई हमारी जो है हमारे इंस्टाग्राम पे ये ट्रिक वर्क नहीं कर रही है, सो मैं दूसरी वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, तो अगर आपको वो दूसरी वीडियो देखनी है पहले वाली तो उसके डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए आपको क्या करना है। देखिए सपोज करिए यहाँ पे कोई आपकी इंस्टाग्राम की रील्स है, ये आप रील्स देख सकते हैं, ये मेरी खुद की बनाई हुई है। ठीक है, इस पे यहाँ पे आप देख रहे हैं इस तरीके से ऑप्शन आ रहा है, ऑडियो अनअवेलेबल दिखा रहा है, नीचे लिखा हुआ है ऑडियो अनअवेलेबल। तो सबसे पहले से समझते हैं इसका क्या मतलब है। यहाँ पे मैं करता हूँ क्लिक ऑडियो अनअवेलेबल पे, तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रिप्लेस ऑडियो का। रिप्लेस ऑडियो पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको रिप्लेस ऑडियो वाले सेक्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको सारे सॉन्ग्स दिखाई दे जाएंगे, आप जोन सा चाहे यहाँ से लगा सकते हैं। तो ये तो हो गया रिप्लेस ऑडियो। अब ये आता क्यों है, देखिए आपने जब कभी इस रील्स को बनाया होगा, इस पर आप जो भी सॉन्ग लगाए होंगे, ठीक है, उस सॉन्ग्स के ओनर का इंस्टाग्राम के साथ में जितने टाइम का एग्रीमेंट था वो ख़त्म हो चुका होगा। ठीक है, या एग्रीमेंट किसी कारण से इंस्टाग्राम के साथ से टूट गया है। ठीक है, तो इस कंडीशन से वो सॉन्ग भी यहाँ से रिमूव कर दिया गया है। इन फ्यूचर कभी इन दोनों के बीच में, इस सॉन्ग के ओनर के और इंस्टाग्राम की टीम के बीच में अगर डील बनती है वापस में एग्रीमेंट, तो ये सॉन्ग्स ऑटोमेटिक यहाँ पे लग जाएगा जो आपका पहले वाला सॉन्ग्स था। अदरवाइज आप यहाँ से फिलहाल के लिए चेंज कर सकते हैं, ऑडियो अवेलेबल पे क्लिक करके रिप्लेस ऑडियो करके चेंज कर देंगे। तो ये तो हो गई ऑडियो अनअवेलेबल की बात, रिप्लेस करने वाली बात। और अगर आपको मोस्टली लोगों की, जिन लोगों की भी आप रील यहाँ पे देख रहे हैं, उन रील्स में भी ज़्यादातर रील्स में आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम्स को आप कैसे फिक्स करेंगे, देखिए समझते हैं। इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए बिल्कुल बाहर निकलना है और अपने इंस्टाग्राम पे होल्ड करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करके रखना है। उसके बाद ऐप इन्फॉर्मेशन पे आएंगे और यहाँ पे आप आएंगे स्टोरेज यूजेज पे एंड यहाँ पे क्लियर कैच कर लेंगे। ध्यान रहे यहाँ पे क्लियर डाटा नहीं करना है, नहीं तो आपका इंस्टाग्राम का डाटा डिलीट भी हो सकता है। ठीक है, क्लियर डाटा कर लिया, क्लियर कैच कर लिया, क्लियर डाटा नहीं करना। बैक करेंगे और यहाँ पे परमिशंस का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे ध्यान रखना है सभी जो ऑप्शंस हैं यहाँ अलाउ लिस्ट में होने चाहिए, कुछ भी नॉट अलाउड या डिनाई नहीं होना चाहिए। उसके बाद बाहर आ जाएंगे और अपना प्ले स्टोर ओपन करेंगे। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको एक बार इंस्टाग्राम को अपडेट करना है। ठीक है, इंस्टाग्राम को अपडेट करने के लिए आपको प्ले स्टोर में सर्च करना है। देखिए अगर यहाँ पे अपडेट आ रखा होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम में अपडेट है। तो इस तरीके से आपके में भी अगर इंस्टाग्राम में अपडेट आ रखा होगा तो सबसे पहले उसे अपडेट कर लीजिए, क्योंकि इंस्टाग्राम में या किसी भी एप्लीकेशन में जब भी कोई ग्लिच या बग्स या एरर वगैरह आते हैं तो जो इसकी जो टीम होती है उसको बार बार अपडेट डालती रहती है उस एप्लीकेशन में, जिससे कि इन चीज़ों को रिपेयर किया जा सके। ठीक है, इस वजह से भी आपकी जो है साउंड प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि कभी कभी ऊपर की तरफ से बग आ जाते हैं तो उनको ठीक करने के लिए इंस्टाग्राम जल्दी जल्दी अपडेट डाल रहा है। तो सबसे पहले अपडेट करना ज़रूरी है। उसके बाद लास्ट और मास्टरमाइंड ट्रिक क्या है, इसको बिल्कुल ध्यान से समझना। ठीक है, आपको आना है अपने इंस्टाग्राम को ओपन करना है। ठीक है, इंस्टाग्राम ओपन करेंगे, उसके बाद आप नीचे प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे थ्री लाइन पे आएंगे और सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर लेंगे। अब सबसे नीचे आना है, हेल्प वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पे ओके करेंगे और यहाँ पे रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पे आप टिक कर देंगे। इंक्लूड एंड कंटिन्यू करके क्लिक कर देंगे, आगे बढ़ जाएंगे। और यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन टाइप करनी है, वो एप्लीकेशन क्या है यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये एप्लीकेशन आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके टाइप कर लेना। और जितने दिन से ये प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पे आप लिखा हुआ है देख सकते हैं, हैपनिंग टू मी सिंस लास्ट 7 डेज। ये जितने दिन से प्रॉब्लम हो रही है आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो दिन है वो लिख लेंगे और साथ में एक स्क्रीनशॉट भी यहाँ पे डाल देंगे अपनी प्रॉब्लम का लेकर। अपलोड पे क्लिक करेंगे तो गैलरी खुल जाएगी, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट डाल सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आप इसे सेंड पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेंड पे क्लिक करेंगे तो आपको अपने जीमेल आईडी पे नज़र बना के रखनी है, क्योंकि इंस्टाग्राम की तरफ से आपको ईमेल आएगा, आपकी सॉर्ट आउट जीमेल के थ्रू सुधारी जाएगी, आपको वहाँ पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आई होप इस वीडियो में दी गई जानकारी आप अच्छे से समझ गए होंगे।